ईगल भारतीय उपमहाद्वीप में पाए जाने वाले शिकारी पक्षी हैं। इसकी ऊंचाई और विशाल पंखों के साथ ये गर्वशील और शक्तिशाली पक्षी के रूप में पहचाना जाता है। ईगल का शिकार आमतौर पर छोटे जानवरों, सांपों और मछलियों से होता है। यह अपने उच्च चार में से शिकार को गिराकर उड़ान भरता है और दूरदृष्टि की शक्ति से नजरें बचाता है। भारतीय सांस्कृतिक में ईगल को गरुड़ के रूप में पूजा जाता है, जिसे वाहन माना जाता है।